सुबह 3:34 पर जब पूरा भारत सो रहा था, वेनेजुला में इस सदी का सबसे बड़ा भूकंप आया है और इस भूकंप ने लिटरली पूरे वेनेजुला को तहस नहस कर दिया। मतलब ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे कोई बॉम्ब गिरा हो। आप देख सकते हो यहाँ की सड़कें, यहाँ के मॉल, यहाँ की रोड, यहाँ के एयरपोर्ट, हर जगह लोग चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, भाग रहे हैं। अभी तक 164 लोग मर चुके हैं, 971 घायल हैं और न जाने कितने ही मिसिंग हैं। पहला झटका 7.2 रेक्टर का रात के 3:34 पर, दूसरा झटका उसके 1 मिनट बाद 7.5 रेक्टर, जो कि इस सदी का सबसे बड़ा भूकंप है। आगे जो भी अपडेट्स आएंगे मैं आपको बताता रहूंगा। बाकी इस इन्फॉर्मेशन को अपने फैमिली मेंबर्स और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो।